बहुत ज़्यादा लाउड है, बहुत ज़्यादा। अगर फुल सिस्टम लगा होता ना फट जाता पूरा। तो है मैं कल वीडियो का तरफ से ब्लॉग में गाइस। आज का ब्लॉग स्टार्ट है जिम से गाइस। जो 1-2 महीने पहले मैंने एक स्लो वीडियो शूट किया था जो कि था इस बंदे का गाइस। तो एप्स देख रहे हो भैया गाइस। तो वह जिम करते हैं तो फर्दर सब रीजन बाइक सेल करना पड़ा। तो बाकी मेरे दूसरे फोन में वीडियो क्लिप्स पड़ा था गाइस, तो इसलिए मैंने एक्सपोर्ट किया, देन वो अपलोड कर रहा हूँ, तो देख लेना वीडियो भाई। साउंड सुन रहे गाइस, शॉर्ट कैन लगा है, इतना लाउड है भाई, बहुत ज़्यादा लाउड है, बहुत ज़्यादा। अगर फुल सिस्टम लगा होता ना फट जाता पूरा। चलो अभी थोड़ा बहुत खाली आंदा